देख लीजिएगा वाटरफॉल को। और वीडियो के लिए लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग टू ऑल फ्रेंड्स। सभी दोस्तों को UK 12 एक्सप्लोर देवभूमि की तरफ से नमस्कार और सादर प्रणाम। तो गाइस, आज की वीडियो कुछ नई टेरिटरी पे जाके शूट हो रही है, तो आपको ढेर चलता हूँ उस नई टेरिटरी पे जहाँ ये वीडियो शूट हो रही है। तो फिर चलो शुरू करते हैं ये वीडियो। तो गाइस, आज की टेरिटरी यहाँ से शुरू होगी। आप ये नीचे जो देख ही रहे होंगे, और ये पहाड़, ये गदेरा, यहाँ से हम नीचे चलेंगे। और यहाँ पर थोड़ी सी नीचे जाके यहाँ पर इस साइड पे यहाँ पर एक वाटरफॉल है। तो मैं आज उस वाटरफॉल की फ़ोटो लूँगा और थोड़ी सी वहाँ के बारे में आपको जानकारी दूँगा। तो गाइज़, चलो शुरू करते हैं वीडियो और मिलते हैं आपको फिर वाटरफॉल पे। और थोड़ा सा मैं आपको इसके अगल बगल से एक्सप्लोर करके दिखाता हूँ। ये मेरा ट्रैक है, इस रास्ते पे मैं जा रहा हूँ और यहाँ से होते हुए मैं उधर आपको धीरे धीरे करके बताता रहता हूँ। और मैं यहाँ से सीधा आगे यहाँ पर, और यहाँ से नीचे की तरफ जाऊँगा यहाँ, और नीचे सीधा अपनी लोकेशन पे। तो चलो चलते हैं, फिर दिखाता हूँ आपको इस रूट को। ये मेरा रास्ता है और ये पूरा आग से जल रखा है पूरा पहाड़। इसको मैं पहले आपको पहले वाली वीडियो में बता चुका हूँ किस तरह से यहाँ पूरे पहाड़ को जला के राख कर रखा है। ये देखिएगा, इस बहुत बुरे हाल हो रखे हैं यहाँ। एक पत्ता घास का नहीं है यहाँ, और जो है भी वो पूरे जल के राख हो रखे हैं। इनके पूरे पत्ते सूख रखे हैं। देखिए, ये देखिए, ये पूरे पत्ते जल के राख हो रखे हैं। अभी ना खाने के मतलब के हैं और ना ही ये काम एक सिर्फ हो सकता है, ये लकड़ियों के काम के आ सकते, लकड़ियों के लिए उपयोग हो सकते हैं। तो गाइज़, नीचे का व्यूज़ मुझे हल्का सा दिख रहा है, तो मैं वहीं जाकर आपको एक्सप्लोर करके दिखाता हूँ। तब तक आप इधर की साइड देखिए, यहाँ धूप की रोशनी पहुँच नहीं पा रही है और यहाँ पूरा छाँव हो रखी है। शायद यहाँ अभी भी कई जगह ऐसे होंगे जहाँ धूप नहीं पहुँचती, वहाँ ओस जम जाती है और पूरा माहौल सफ़ेद रहता है। तो गाइज़, यहाँ से दिख रहा होगा आपको, मैं हल्का सा जूम करके दिखा देता हूँ। ये वाला, ये नीचे यहाँ जाना मैंने, यहाँ पर ये वाटरफॉल है ये। तो इसको ही मैं आज एक्सप्लोर करके आपको दिखाता हूँ। देखिए गाइस, कल की वीडियो में चढ़ाई थी, आज की वीडियो में ढलान है। पर ये ढलान बहुत ख़तरनाक है, बहुत ही केयरफुली मुझे चलना होगा यहाँ पर। और देख रहे होंगे रास्ता बिल्कुल साफ हो रखा है। आग लगने के कारण यहाँ पूरा रास्ता साफ हो रखा है, क्लीन हो रखा है। ये देखिए गाइस, ये देखिए, और मैं यहाँ से आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, ये मेरी लोकेशन अभी वो वाली है, और ऊपर ये गांव हमारा दिख रहा होगा आपको। तो चलो चलते हैं फिर नीचे की तरफ और शुरू करते हैं आगे का ट्रैक। तो गाइस, कल मैं ऊपर था तो आपको पूरा गांव का व्यूज़ दिखा नहीं पाया। आज मैं इसको बिल्कुल थोड़ा सा नज़दीक हूँ। ये गांव पोखरी है, ये देख सकते हैं आप। ये देखिए गाइस, दूसरी चीज़, ये देवभूमि है और देवभूमि में देवों का होना बहुत ज़रूरी है। तो आपको फिर यहाँ पर बताता हूँ 2 मंदिर। एक मंदिर तो ये है मेरे सामने, ये देखिए,
ये मंदिर है, इसका फ्रंट व्यूज दिखाता हूँ मैं आपको। ये देखिए, यहाँ कदम कदम पे मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि मंदिर हैं। और यहाँ पर ये देखिए, इस तरह से अंदर 2 त्रिशूल रखे गए हैं। मंदिर लगता है भगवान नारायण का मंदिर है ये। अंदर आपको व्यूज पूरी नहीं दिख रहा होगा अंदर, क्योंकि अंधेरा हो रखा है। तो मैं चलता हूँ, आपको दूसरा मंदिर दिखाता हूँ। ये मंदिर दूसरा यहाँ पर सामने ही है, और इसका व्यूज मैं आपके आगे से आपको हल्का सा दिखा देता हूँ। जय माता रानी। ये देखिए, यहाँ भी एक त्रिशूल रखा है, और ये घंटा है यहाँ पर। ये भी एक मंदिर है यहाँ पर, इसीलिए इसे देवभूमि कहा जाता है। यहाँ पर मंदिर इतने मिलेंगे आपको कि आपको मैं बता नहीं सकता हूँ। चलो, मुझे भी बहुत नीचे जाना है, फिर ऊपर भी आना है, इसलिए मैं सीधा नीचे ही आपको, नीचे जाके सीधा आपको बताता हूँ। दोस्तों, ये देखिए का ज़बरदस्त पहाड़ है। अगर वहाँ से कोई गिर गया तो सीधा नदी में उसका अंतिम संस्कार हो जाएगा यहाँ पर। और यहाँ पर कुछ लेडीज़ जा रखी घास काटने के लिए। गाइस, जैसा मेरे को उस साइड से दिख रहा था ये रास्ता, वैसा है नहीं। बहुत यहाँ कांटे वांटे और ट्रैक इतना ज़बरदस्त हो रखा है, देख लीजिए आप। किस तरह से यहाँ चलना पड़ रहा है, बहुत बुरे हाल हो रखे हैं यहाँ पर। ये देखिए, ये राम बांस का पौधा है। और देखिए गाइस, बहुत ही खतरनाक रास्ता हो रखा है। जैसे दिख रहा था वैसे है नहीं। ये मेरी परीक्षा ले रहा है शायद, मुझे ऐसा लग रहा है, क्योंकि यहाँ रास्ता मिल नहीं रहा है। एक तो मेरे को कहाँ जाना है, देखिए गाइस, यहाँ ब्लॉक हो रखा है ये पूरा। आगे मैं किधर से जाऊँ, मेरे समझ में ये आ नहीं रहा है। पूरा ब्लॉक हो रखा है यहाँ पर, ये किधर से घूम के जाऊँ। लेकिन देखिए गाइस, पूरी रास्ता बंद हो रखा है। अब मुझे जाना वहाँ है। ओ गाइस, वेरी बैड। तो गाइस रुक जाओ, मैं अभी रास्ता खोजता हूँ, उसके बाद आपको आगे चल के दिखाता हूँ कहाँ पर रास्ता मिलेगा मेरे को। अरे मुझे रास्ता खोजना है यहाँ पर। गाइस, फाइनली रास्ता मिल गया है, और बहुत ज़बरदस्त है। मेरे को चलने में भी यहाँ डर लग रहा है, क्योंकि कैमरे के साथ ये मेरे से पॉसिबल नहीं हो पा रहा है कि मैं कैमरा के साथ कैसे जाऊँ। तो कोशिश कर रहा हूँ हल्का हल्का चलने की, और फाइनली मुझे थोड़ा सा रास्ता मिल चुका है। और देख रहे होंगे आप, ये रास्ता है। अब इससे मुझे थोड़ा आगे चलना होगा यहाँ से। गाइस, लोकेशन दूसरी जगह है, मैं दूसरी जगह गया हूँ, और देखता हूँ आगे जाके अगर रास्ता मिलता है तो कोशिश करता हूँ। मैं रास्ता मिलेगा तो मैं वहीं से नीचे जाऊँगा, नहीं मिलेगा तो फिर मुझे वापस आना पड़ेगा, फिर दूसरे रास्ते से निकलना होगा। ये देखिए गाइस, पूरे कांटे भी बिछे हुए हैं रोडों पे, रास्तों पे। ओह माय गॉड, मैं डर गया था। लोग आ रखे घास काटने के लिए, देखिए। हैं? हाँ हाँ हाँ, क्यों बहानी? क्यों बहानी? तुम तो बेटी बारिश पहाड़ों की, तुम्हारी तो वीडियो शूट होना क्या कौन? हाँ तो आजा, थोड़ी देर में आना मती। देखा गाइस आपने, ये पहाड़ों की बेटी बुआरी हैं, पहाड़ों की बहू बेटियां हैं। बहुत हिम्मत वाली होती हैं ये। जहाँ चलना किसी का बस की नहीं है, वहाँ ये चले जाते हैं। तो इन्होंने रास्ता बताया मेरे को कि आप इस रास्ते से चले जाओ, तो मैं यहाँ से जा रहा हूँ। उधर से रास्ता नहीं है, पर उन्होंने मना किया उधर से,
तो मैं यहाँ से चल रहा हूँ। ये देखिए गाइस, ये देखिए गाइस, बहुत बुरा हाल है रास्तों का, चलना बहुत मुश्किल है। और मैंने थोड़ी स्पीड भी अपनी तेज़ कर रखी है और पैर में कांटे चुभ गए गाइस, क्या करें। जरा वीडियो को पॉज करता हूँ, रुक जाओ। देख रहे हैं ना गाइस कैसे रास्ते हैं, बहुत मुश्किल है सर, बहुत मुश्किल। जब मेरे लिए ही इतना मुश्किल हो रखा है चलना, तो जिन्होंने पहाड़ देखे नहीं हैं तो उनके लिए कितना मुश्किल होगा ये गाइस, बहुत ज़बरदस्त या गाइस। ओह देखिए गाइस, ओह माय गॉड। तो गाइस इस चोटी से मुझे नीचे यहाँ जाना है, इस गधेरे पे, इस पे। आप देख ही रहे होंगे मैं अपनी लोकेशन से थोड़ा नीचे आ चुका हूँ, क्योंकि जिस लोकेशन पे मैंने आपको ले जाना था वाटरफॉल पे, वो ऊपर है और रास्ता नहीं था वहाँ जाने के लिए, तो इसलिए मुझे नीचे आना पड़ा। गाइस ये देखिए गाइस, और मेरी लोकेशन है यहाँ पर ऊपर पे, इस जगह पे। तो मुझे यहाँ जाना होगा और मैं बहुत नीचे आ चुका हूँ यहाँ से ऑलरेडी। तो चलो चलता हूँ फिर नीचे की तरफ और दिखाता हूँ आपको फिर कुछ एक्सप्लोर करके। उस सामने वहीं पर ही मेरी लोकेशन है और मैं जस्ट अपोजिट पे हूँ उसके, इधर सामने हूँ मैं खड़ा, क्योंकि इधर से रास्ता नहीं, देख लीजिएगा ये पूरे पहाड़ है, यहाँ चलना पॉसिबल नहीं है। रास्ता ढूंढ रहा हूँ मैं, सिचुएशन ख़राब हो चुकी है मेरी। ये देखिए गाइस, अब इधर से आपको मैं यहाँ से इधर के पहाड़ दिखाता हूँ। ये देखिए इधर पूरा अभी छाँव है, इस लोकेशन पे क्लियर नहीं आ रही होगी फ़ोटो, क्योंकि यहाँ सूरज की रोशनी पहुँची नहीं है अभी। ये देखिए देख रहे हैं गाइस, ये होते हैं पहाड़, असली पहाड़ तो ये हैं। ये देखिए गाइस, यहाँ डर भी रहता है, यहाँ भालू, बाघ, पता नहीं कितने प्रकार के जानवर मिलेंगे तुम्हें यहाँ। अभी दिख नहीं रहे होंगे, क्या पता वो हमें देख रहे होंगे, हम उन्हें नहीं देख पा रहे हैं। तो कुछ ना कुछ तो यहाँ ज़रूर मिलेगा आपको। ये और मैं यहाँ से आया हूँ, ये देखिए ये सारा पहाड़ यहाँ से ऊपर चोटी से लेके वहाँ चोटी से आया हूँ मैं नीचे यहाँ। तो चलो चलता हूँ फिर वहाँ पर, बताता फिर वहाँ पर एक्सप्लोर करके आपको। गाइस वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, इसलिए इसके पार्ट 1 पार्ट 2 पे बनाऊँगा मैं।